जब तेज़ आवाज़ होती है, कभी कभी बहुत तेज़ आवाज़ होती है, तो वो आवाज़ के प्रभाव से क्या क्या घटनाएं घटित हो जाती है, मैं वो जानकारी आपको देना चाह रहा हूँ इस दोहे के माध्यम से। आवाज़ आए जोर की, ऊंचे भवन गिराए, थर थर बंगले कांपते, दरारें बढ़ती जाए। ध्वनि के भीतर सर्वविनाशक शक्ति छिपी हुई होती है। मैं आपसे पुनः निवेदन करता हूँ, इन संसार की तमाम चीज़ें जो आपको लाभ पहुंचा रही है, वही तमाम चीज़ें आपको नुकसान पहुंचाने की सामर्थ्य रखती है, आपको नष्ट करने की ताकत भी रखती है। वही चीज़ें, केवल उसकी क्वांटिटी बदलती, उसका उपयोग बदलता है, उसका तरीका, उसका दृष्टिकोण, आपका दृष्टिकोण, बस इनमें परिवर्तन आते ही उसके आउटपुट रिजल्ट सारे के सारे बदलने शुरू हो जाते हैं। तो मैं आपसे बहुत बड़ी बात बता रहा हूँ, इस प्रकृति की, इस संसार की, इस मनुष्य जीवन की एक उच्च स्तरीय फिलोसॉफी आपको दे रहा हूँ कि जो चीज़ें आपको फ़ायदा दे रही, वही चीज़ें आपको नुकसान दे सकती है। जैसे आप रोटी खा रहे हैं, 4 रोटी की आपकी डाइट है, आप 4 की जगह आप 15 खा जाओ, आप बीमार हो जाएंगे। तो रोटी का कसूर नहीं है, आपने क्वांटिटी क्रॉस कर ली। तो आवाज़ जब जोर की होती है, बहुत तेज़ से कोई ध्वनि होती है, तो विभिन्न प्रकार के नुकसान होते हैं। कभी आकाश में बिजली चमकती है, बिजली के चमकने से वो बिजली जिस भवन पे गिरती है, भवन गिर जाते हैं, भवन में दरार पड़ जाती है, भवन नीचे गिर जाते हैं। बहुत प्रकार की दुर्घटनाएं आपने और हमने सुनी है। तो वर्षा काल में आकाश में मेघ गर्जनों से भी हमारे को नुकसान होते रहते हैं, जन धन की हानि की संभावना होती है, मकानों के अंदर लंबी लंबी दरारें पड़ जाती हैं, और दरार अगर पहले से पड़ी हुई है तो दरार और बढ़ जाएगी, उसका गैप बढ़ जाएगा, उसके डैमेज होने के चांसेस और ज़्यादा बढ़ जाते हैं। कई व्यक्ति, कई जानवर एक साथ मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं। तो ऐसे समय में हमें बहुत सतर्क और सावधान रहना चाहिए। ऐसे मकानों में चूना, सीमेंट इत्यादि सामग्री हमें अच्छी क्वालिटी की काम में लेनी चाहिए, ताकि ऐसे क्षणों में, ऐसे समय में मजबूती बनी रहे और उनकी मजबूती से किसी प्रकार की क्षति ना पहुंचे। जो भवन स्वतः गिरने की स्थिति में है, तो वहाँ पे आपको निवास नहीं करना है। अगर डेड बिल्डिंग है तो डेड बिल्डिंग में आपको नहीं रहना है। ऐसा कुछ हमें सावधानियाँ रखनी पड़ेगी। थर थर बंगले कांपते हैं, बंगले थर थर कांपने लग जाते हैं, और दरारें बढ़ती जाए। दरारें अगर है तो बढ़ जाएगी, और नहीं है तो नई दरार पड़ जाएगी, पड़ोसियों में भी दरारें पड़ जाएगी। तेरे मकान से हमारे यूँ हो गया, हमारे मकान से उधर यूँ हो गया, है ना। और पड़ोसियों में भी और आपके बीच में, पड़ोसी के बीच में भी पहले से दरार है, तो दरार और बढ़ जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी, और नहीं है तो नई दरार पड़ जाएगी। तो कहने का मतलब, वाणी का विराज निवेदन करना चाहते हैं कि बिल्डिंग मटेरियल भी हम अच्छी क्वालिटी का इस्तेमाल करें, तो भवन में मजबूती बनी रहेगी, भवन दीर्घायु होगा, और ऐसे क्षणों में भवन हमारे लिए सुरक्षाप्रद बना रहेगा। धन्यवाद। हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहें।